हाँ तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इजी है, देखने में तो आपको विशाल लग रहा है 7 की पावर 19 से एक कम संख्या किससे विभाजित होगी, लेकिन बहुत सिंपल एक मैथ का रूल है, विभाज्यता का रूल। उसमें क्लियर लिखा होता है x की पावर n-1 हमेशा x - 1 से भाज्य होगा। x की पावर n, x मान लिया 7, पावर n 19 माइनस 1, यही तो कहा है 7 की पावर 19 से एक कम संख्या, 7 की पावर 19 से एक कम संख्या किससे विभाज्य होगी, x - 1, x क्या था 7 - 1, उत्तर क्या हो गया। अब यार ज्यादा नहीं घूमना है, बहुत सिंपल सा नियम है, बस इस नियम को ध्यान रखना है। ओके।